ए जंगलर राजा हेबी सेई दिनठू जंगलर सबु नियम कानून बदली देबी। बिलुआर कथा सुनी टुनी चढ़ई जोर जोर हसिबागु लागिला। स्वप्न देखिबा छाड़ दियो बिलुआ भाई, जंगल रे केबे बिलुआ राजा होंती नाही, जंगल रे राजा सिंह ही होंती, बुझिलो? ए जन्म रे तो तुमे राजा केबे हे पारिबोनी। हौ मु एबे चलिली, एबे मते भोक लागिलानी। बिलुआ एबे सेठी रागरे दांत कामुड़ी बसिला, किंतु किछि समय परे बिलुआ खाइबा कथा भाबी ता पाटिरो लाळ बाहरिला। आउ से रही न पारी राजांको घरको बिना निमंत्रण रे खाइबाकू बाहरिला। किछि समय परे बिलुआ सेठी जाई पहुंचिला। जेतेबेले सिंह राजा बिलुआ को सेठी देखिले से रागरे लाल पड़ी गले।